हेलो फ्रेंड, आज मेरे पास ये ओप्पो का फ़ोन आया है। इसमें जो है चार्ज नहीं हो रहा है। आप देख सकते हैं कोई भी एम्पियर लगा, चार्ज पर लगाने पर कोई एम्पियर नहीं ले रहा है। आप देख सकते हैं डीसी मशीन में कोई एम्पियर नहीं ले रहा है। ना चार्ज ले रहा है, छोड़ दे रहा है, चार्ज ले रहा है, छोड़ दे रहा है। चलो ये देखते हैं इसमें क्या दिक्कत हुआ है। खोलते हैं फ़ोन को और देखते हैं इसमें क्या दिक्कत हुआ है। क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा पिन ख़राब हो सकता है और क्या हो सकता है। इसको अच्छी तरह से खोलना है, इसको ओपनर लेना है, इसको कहीं भी देखना है होता है यहाँ चार्ज स्पेस मिले वहाँ पे फंसा के देखिए। इसको इसको ज़्यादा बेस्ट चार्जिंग जैक्ट से हल्का सा इसको उस अंदर की तरफ जाना चाहिए और हल्का सा ओपन कीजिए। आराम से करना जाएगा, कोई जल्दी करना है, आराम से हो गया। अब इसका सारा स्क्रू खोल लेते हैं। और हाँ, ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो अभी इस फील्ड में न्यू है। जो ऑलरेडी पहले से काम कर रहे हैं वो उसके लिए नहीं, वो स्किप कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं। ये फटाफट सारा स्क्रू खोल लेते हैं। और हमारे वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आपको एक लाइक से हमें मोटिवेट मिलता है अगले वीडियो बनाने के लिए। इसको इस तरह से खोल के साइड कर दें और इसके बाद फिर इसको आराम से निकालना है, कोई जल्दीबाजी ना है। बड़े आराम पतला सा चिमटी ले करके निकाल दें। यह सारा रबड़ दिया हुआ रहता है कंपनी की तरफ से। इसको भी हट साइड में निकाल के रख देंगे, फिर वापस से इसको लगाना है। इसलिए निकालें ताकि हिट मारने में गले ना, हिट मारेंगे गल जाएगा ये। यहाँ माइक का होल है, आप देख सकते हैं इसको, ये माइक का होल है, इसको कवर कर लेंगे। इसमें स्टैंड में बढ़िया से अच्छे इसको फंसा लेंगे। फिर इसके बाद स्टैंड में फंसाने के बाद इसको अच्छे से टाइट कर देंगे ताकि हिले ना, काम करने में दिक्कत ना हो। इसमें पेस्ट डालेंगे। देखो दोस्तों कितना आराम से निकल गया है।
फुल फ्रेश। पिन लगाया, देखिए डीसी मशीन में एम्पियर लेने लगा और यहाँ भी चार्ज देखो शो करने लगा।